क्वेश्चन है, किस फिल्म को 96 एकेडमी पुरस्कार 2024 में बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर दिया गया? आंसर हो जाएगा ओपेनहेमर। ओपेनहेमर को बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर दिया गया 2024 में। ये आयोजित किया गया था आपका लॉस एंजल में, डॉल्फी थिएटर लॉस एंजल में। और इसमें बेस्ट एक्ट्रेस इन लीडिंग रोल के लिए दिया गया है किलियन मर्फी को, जो ओपेनहेमर का एक्टर है। और बेस्ट एक्ट्रेस दिया गया है लीडिंग रोल के लिए इमा स्टोन को, जो पुअर थिंग्स के एक्ट्रेस है। ठीक है, तो दोस्तों इसी तरह शॉर्ट में करंट अफेयर को कंप्लीट करने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।